तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू दी अवर न्यू ब्लॉग। तो अभी अपनी बाइक में प्रॉब्लम क्या हुआ है, इसमें मैं सेल मार रहा हूँ ना तो बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है। देखना, ऐसा हो रहा है। मे भी शायद इसकी बैटरी लो हो गई है, तो अब मेरे को दिखाना पड़ेगा इसकी बैटरी चार्ज होगी या रिप्लेस करनी पड़ेगी, पता नहीं। एक और बार ट्राई मारता हूँ। कल रात से ये प्रॉब्लम हो गई है, बाइक ही स्टार्ट नहीं हो रहा। अब इसको धक्का लगा के गैरेज तक ले जाना पड़ेगा यार। प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है यार। अभी वो लाइट का डलवाया, अब बैटरी यार, पता नहीं। चलो देखते हैं गैरेज पे ले जाके क्या सीन है इसका, क्या बोलता है गैरेज वाला। मतलब 2 घंटे में पूरा चार्ज हो जाता है। चार्ज के बाद कितना चलता है भैया? नहीं, वो बैटरी के ऊपर है। बैटरी कैसे, बैटरी अच्छा रहे तो जल्दी चढ़ता नहीं साला। भाई धूप इतनी तगड़ी पड़ रही है ना, आपको सोसाइटी में एक भी बंदा बाहर नहीं दिखेगा, एक कभी कोई आदमी नहीं दिखेगा। और जबकि अभी 4 बज गए हैं तो भी देखो कोई नहीं है। धूप ही इतनी कड़क पड़ रही, ऑलमोस्ट आज 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास गर्मी है। ये टाइल्स खुद इतनी गर्म है। तो ये जो बैटरी है भाई, ये डेड डिक्लेयर हो चुकी है। अब इसको जा रहा हूँ नई बैटरी लेने के लिए। अब मेन प्रॉब्लम पता है क्या है? आज संडे है, अब बैटरी कहाँ मिलेगी ये भी प्रॉब्लम है। शॉप्स खुली होंगी कि नहीं, जा तो रहा हूँ लेके, देखो मिल जाए तो अच्छा है। The next day. वहाँ पे देख रहे हो भाई, तगड़ी वाली आग लगी है। मुझे तो लगता है थोड़ा सा किसी ने जलाया होगा, और पूरे क्या, अभी गर्मी स्टार्ट हो गई ना तो पूरे पत्ते वत्ते सूख गए, तो और इतना ज़्यादा जल गया है। थोड़ा सा वहाँ पे आगे लगा था, अभी इतना ज़्यादा बढ़ गया, देख रहे हो। क्या दिमाग लगाते लोग, जलाया होगा कुछ भी थोड़ा बहुत, अभी इतना जल गया। तो कल अभी मैंने बैटरी चेंज करा दी अपने बाइक की, दिखाता हूँ। और बाइक कल है ना वॉश भी करवा दी थी मैंने, ये देख रहे हो। अभी वॉश और पॉलिश करवा दिया, मस्त। अभी बाइक चमक रही है अच्छी खासी। यहाँ पे थोड़े बहुत जो डस्ट थे, फिर ऑयल वॉयल सब लगा हुआ था, यहाँ पे सब प्रॉपरली क्लीन हो गया है। अभी मैं दिखाता हूँ बैटरी आपको। चेंज करवाई, एमरॉन की लगवाई है। इसको खोल ले पहले। तो ये है अपनी नई बैटरी, देख रहे हो। सेम वही वाली है जो थी, उसको दे के चेंज करा के ये लाया हूँ। हालांकि प्राइस बढ़ गया है। पहले पुरानी वाली बैटरी एक्सचेंज करके जब मैं लाया था तब मेरे को 1700 की पड़ी थी। अभी मेरे को पुरानी वाली बैटरी दे के ये लेके आया हूँ, तो ये मेरे को पड़ा है करीबन 1950 रुपये की बैटरी पड़ी है पूरी। तो अभी क्या है, हालांकि कल संडे था ना तो मैं ऑफिशियल स्टोर से तो नहीं ले पाया, बट एक गैरेज पे, मतलब स्पेयर पार्ट्स की दुकान होती, वहाँ पे मेरे को ये एक्सचेंज में ये मिली। प्रॉपर रजिस्ट्रेशन ये सब करके दिया है उसने। एमॉन बोल रहा हूँ, क्या बोलते हैं, एमरॉन का एक ऐप आता है, उसमें बैटरी वारंटी जो है रजिस्ट्रेशन करके देते हैं ना, 2 साल की वारंटी आती है ना। तो ये मेरी पुरानी बैटरी का बिल है, वारंटी कार्ड साढ़े, अरे उड़ गया उड़ गया उड़ गया उड़ गया, कहाँ जा रहा है? दिखाता हूँ इसका प्राइस, भागता है। हाँ, इसका प्राइस है 1650 पुरानी बैटरी के एक्सचेंज में। तो इसका तो 2 साल की वारंटी थी, 2 साल पूरे होते ही ये बैटरी का गेम ओवर हो गया। अभी जो मैंने बैटरी डलाई है ना, उस पर लिखा हुआ है 48 मंथ की वारंटी। दिखाता हूँ मैं इसको खोल के, ये देखना दिखेगा कि नहीं पता नहीं। ये देख रहे हो, जूम करता हूँ यार, ये बाहर नहीं निकाल सकता क्योंकि लगा हुआ है इसमें। क्या लिखा है? 48 मंथ्स वारंटी, यार दिख नहीं रहा। तो ये देखो 48, ठीक है, यहाँ पे मंथ्स वारंटी लिखा है, बट फोकस नहीं हो रहा प्रॉपरली। तो इसमें ये दिया है 48 मंथ्स की वारंटी। देखते हैं, इतना लंबा चेंज कराने जाऊंगा तब होगा कि नहीं, जहाँ तक मुझे तो नहीं लगता है, बट लिखा है तो शायद हो सकता है। और ये भी है इस पर, वारंटी अवॉइड इफ स्टिकर टेम्पर्ड रिमूव। तो क्या पता हो जाए, क्या पता इन लोगों ने वारंटी एक्सटेंड कर दी हो बैटरी की। कर दी हो तो अच्छा है, हाला 2 साल बाद फिर शायद पूरे पैसे तो नहीं, थोड़ा बहुत दे के बैटरी क्या पता सस्ते में मिल जाए। और जो 2 साल की वारंटी होती है वो तो एकदम फ्री होती है, बैटरी ले जाओ चेंज करके दे देंगे। इस बीच अगर बैटरी का कोई इशू आया, लो ये सब हुई तो यही है। ये पुराना बिल पड़ा था तो मैं सोचा आपको दिखा दूँ।
A few moments later. अभी भाई बाहर से आया हूँ, इतनी कड़ाकेदार गर्मी भाई, देख रहे हो बाइक कितनी ज़्यादा हीटअप हो गई। फैन चालू है और कब से चालू है, पूरे रास्ते ही ये चालू था भाई। आज धूप भाई बहुत तगड़ी लेवल की धूप है भाई। A few moments later. तो ये रोड की कंडीशन देखो भाई, देख रहे हो। अभी ये जो वाटर टैंकर्स जाते हैं उस टैंकर में से पानी लीकेज था, अब देख रहे हो। अब भाई सोचो इस पे से बाइक जाएगी तो कितना गंदा वाला स्लिप मारेगी। वो देख रहे हो वहाँ पे, ये देखो बाइक वाले पूरा फुल स्ट्रगल करते हुए आ रहे हैं। अभी ये आंटी भी साइड से ही जा रही हैं। भाई पता नहीं कौन से जन्म में एसएमसी वाले ये रोड बनाएंगे। तो अभी देखना है बाइक वाला जा रहा है, देख रहे हो। अब पूरा साइड से होके जाना पड़ रहा है। अगर बीच में से यहाँ से गाड़ी गई ना भाई, फुल स्लिप होगी, फुल। कितना भी अच्छा टायर रहे, क्योंकि रोड है ही नहीं, पूरी मिट्टी है, तो स्लिप होना जाहिर सी बात है। मैं तो सोचता हूँ एसएमसी वाले सो गए हैं क्या ये रोड को खोदने के बाद। भाई 5 महीने हो गए हैं, 5वां महीना चल रहा है, अभी तक ये रोड का कुछ काम नहीं चल रहा। तो बताओ। तो अभी मैं कल रात की स्टोरी बताता हूँ। कल इतने ज़्यादा वाटर टैंकर्स गए ना यहाँ से, इतने ज़्यादा। मैंने मेरे बालकनी का डोर बंद रखा था, विंडो बंद रखा था, तो भी धूल आ रहा है। नीचे रूम में बैठे हुए ना, जैसे सांस लेते हैं ना अपने, कहीं पे बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता था, कैसे स्मेल आती, तो पूरे घर के एयर में जो हवा होता है ना, वहाँ पे पूरी धूल की स्मेल आ रही। इतनी ज़्यादा धूल उड़ रही, सूखी मिट्टी थी, बड़े व्हीकल जाएंगे तो धूल उड़ेंगे। अभी मैं जहाँ बैठा हूँ, कल रात को मैं यहाँ बैठा था ना, यहाँ पे भी इतनी ज़्यादा धूल आ रही थी ना, मतलब मैं उठ के लिटरली चला गया, पूरा फेस, पूरे टी शर्ट में से धूल की स्मेल आ रही थी। तो अब वो जो वाटर टैंकर्स जाते हैं वहाँ पे, उस पर्सन का जिसका भी वो बिज़नेस है, वो अपना बिज़नेस तो बंद नहीं करेगा, बट एसएमसी को यहाँ पे रोड तो बनाना चाहिए। ठीक है, तुमने रोड खोद रखा है, किसी पर्पस से खोदा होगा, अब वो पर्पस कंप्लीट हो गया है तो जल्दी से जल्दी ये रोड बना तो दो। ये क्या बात हुई भाई, तुम रोड खोद के चले जाते हो फिर रोड बनाते नहीं हो। ये तो ऐसा लगता है कि मैं किसी बहुत ज़्यादा आउटर एरिया में रहता हूँ, जबकि ये आउटर एरिया है भी नहीं। तो भी 1 महीना वेट किया, 2 महीना वेट किया, 3 महीने, 5वां महीना चल रहा है भाई, अभी तक रोड नहीं बनी। अभी तो चलो समर सीज़न स्टार्ट हो गया, उम्मीद है कि बारिश के पहले ये रोड बन जाए। अगर बारिश के पहले ये रोड नहीं बनी ना, तो भाई ये रोड पे गाड़ी चलने जैसा बिल्कुल भी नहीं है। अभी ये देख रहे हो ये भैया को कितने धीरे धीरे जा रहे हैं। अभी वो देखो एक स्कूटी वाला आ रहा है, तो बेचारा कितना बच के जाना पड़ रहा है। और भाई साहब ये भी आ रहे हैं यहाँ से, ये भी अभी साइड से ही जाएगा भाई। इतना मतलब एक्सट्रीम लेवल पे ये रोड ख़राब हो चुकी है ना, यहाँ पे जाने जैसा नहीं बचा है। लग ही नहीं रहा कि ये सोसाइटी के बाहर की रोड है, ऐसा लग रहा है किसी इंडस्ट्रियल एरिया का रोड होता है ना वैसा। हालांकि इंडस्ट्री एरिया का भी ऐसा रोड नहीं होता जैसा यहाँ का है। तो अभी आपने देखा ना, अब सोचो किसी 2 व्हीलर वाले को इमरजेंसी है, कहीं पे जाना है, तो भाई वो कैसे एक नॉर्मल स्पीड भी ये रोड पे मेंटेन नहीं कर पाएगा। इवन अगर बाइक पे हम किसी लेडीज़ को भी बिठा के चलते हैं ना, तो भी लेडीज़ कैसे वन साइड, एक दोनों पैर एक साइड करके बैठती। तो यहाँ पे कितने ज़्यादा चांसेस है कि भाई बाइक स्लिप होने का। 4 व्हील वाले तक यहाँ पे इतना स्लो होके जा रहे हैं, क्योंकि पूरी मिट्टी है, रोड है ही नहीं, पूरी मिट्टी है। तो यही है यार। अब मैं, पता है, मैं इस चीज़ के ऊपर बहुत बार अपने व्लॉग्स में बोल चुका हूँ। अब मैं लिटरली, पता है, इन सब चीज़ों से ना एकदम फ्रस्ट्रेट हो चुका हूँ। 1-2 बार शायद सोसाइटी से भी कंप्लेन हुई है कि रोड के लिए। फिर मेरे फ्रेंड ने भी फ़ोटो खींच के डाला था, एसएमसी का कोई होता है वेबसाइट या ऐप, उसने बताया था, तो उसने भी डाला, तो भी कोई रिस्पॉन्स नहीं। यार मेरा है कि अगर इफ़ कोई काम जो पाइप वाइप तुमने बिछाना था बिछ गई है, तो कंप्लीट हो गई है, तो बना दो यार। समझ रहे हो यार, हमको दिक्कत होती है, डेली यूज़ की रोड है, सोसाइटी के बाहर की रोड है, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम, मतलब यार सच बताओ इरिटेटिंग लगती, बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग लगती। फ्रेश होके निकलो, घर से नहा के, आगे एक बड़ा ट्रक जाता है, पूरा मुंह पे धूल उड़ाता है, पूरे कपड़ों पे धूल उड़ाता है, एकदम अनफ्रेश वाली फीलिंग आती है भाई। क्या बोलूँ, होप है कि जल्दी बन जाए, बारिश के पहले बन जाए, ये समर सीज़न में ये रोड बन जाए। बाकी ठीक है, अब तो एसएमसी वालों के ऊपर ही सब कुछ है। तो ठीक है, फिलहाल के ब्लॉग में इतना ही रखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। आपको मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट कमाल के ब्लॉग में। ठीक है गाइस, चलो।